कौन सा पक्षी है? कबूतर। और गज? और ये कौन सा पक्षी है? चिड़िया। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? राजहंस। और गज की है इसका नाम? और ये कौन से पक्षी की आवाज है? हाँ जी। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? गिरध। ओके जी। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? बटेर। क्या है इसका नाम? जी। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? बुलबुल। इसका क्या नाम है? बुलबुल। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? बाज। ठीक है, ये कहते हैं। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? मोर। हाँ जी, बहुत अच्छे। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? नीलकंठ। क्या कहते हैं इसको? ये कौन से पक्षी की आवाज है? कोयल। हाँ जी, बहुत अच्छे। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? शतरंज। क्या कहते हैं इसे? शतरंज। और ये कौन सी की आवाज है? हंस। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? कौआ। जी, बहुत अच्छे। और ये कौन सी पक्षी की आवाज है? हाँ जी, बहुत अच्छे। चलो आप बैठ जाइए। ये कौन सी पक्षी की आवाज है? और ये कौन सी पक्षी की आवाज है? और ये कौन से पक्षी की आवाज है? राजहंस। ओके। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? और ये कौन से पक्षी की आवाज है? गिरध। ओके। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? बटेर। और ये कौन से पक्षी की आवाज है? चलो बच्चे आप बैठ जाइए।